सब्सक्राइब कीजिए प्रियास ब्यूटी टिप्स को और क्लिक कीजिए बेल आइकन पर ताकि आप देख सके मेरी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले हैलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चैनल जैसे कि आप सब जानते हैं कि होली आने वाली है और हमारी स्किन और हेयर्स की आफ़क तो फ्रेंड्स डोंट वरी आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी वीडियो लेके आई हूँ जिसमें मैं आपको दिखाऊंगी कि आप होली खेलने के साथ-साथ अपनी स्किन और हेयर्स की केयर भी कर सकते हैं तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं Step First होली खेलने से पहले आप अपने सरीर पर खूब सारा ओयल या फिर मॉइस्ट्राजर लगा लें और इसे 15 मिट के लिए लगा रहने दें इसके बाद अपने सरीर पर आप कोई भी संस्क्रीम लगा कर होली खेलने निकल जाएं Step Second होली के दिन आप पूरे सरीर को ढखने वाले कपड़े पहनिए अच्छा होगा कि अंदर कोई स्विम सूट पहन लें जिससे होली के केमिकल वाले रंग अंदर जाने से पच जाएं Step Third इन दिनों बालों पर विसेज ध्यान देना जरूरी है अपने बालों पर एक अच्छा सा तेल लगाएं जिसने नहाने के समय बालों पर रंग चिपके ना और आसानी से दूल भी जाएं आप चाहें तो ओयर लगाने के बाद कोई भी कैप पहन सकते हैं Step Four लिप्स को हानी कारक रंगों से बचाने के लिए उन पर लिप बंब लगाना बिल्कुल ना भूलें Step Six Nails पर जब रंग चड़ जाता है तो जल्दी साफ नहीं होता है इसके लिए Nails और उसके अंदर भी वैसलीन लगाएं इससे Nails और उसके अंदर रंग नहीं चड़ेगा इसके अलावा लेडिस तो अपने Nails पर Nail Pen लगा ही सकती है Step Six अपनी आखों का काफी ध्यान रखें आखों को रंग गुलाल आदी से बचाएं क्योंकि इन में मौझूद Potassium High Chromate Name की Chemical आखों को काफी नुकसान पहुंटा सकते हैं ज़्यादी कुछ रंग आपकी आख में चला जाए तो आखों को तब तक पानी से दोएं तब तक रंग ठीक से निकल ना जाए Step Seven आप खोली कर रंग उतारने के लिए Baby Oil का भी यूज़ कर सकते हैं खोली खेलने के बाद हमारी स्किन काफी ड्राय हो जाती है तो आप एक बोल में कुछ बेसन और मलाई को आपस में एड़ करके एक पेस्ट बना लीजिए और इसे अपनी पूरी बोडी पर लगा लीजिए ऐसा करने से हमारी स्किन मॉस्टराइज़ बनी रहेगी जैसे हमारी स्किन पहले थी और अगर फ्रेंट्स आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुन मत भूलिए थैंक यू एन बाइबाइ हैप्पी होली इन एडवांस